أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. صدق الله العظيم. ترجمہ یوں ہے، اور محمد تو ایک رسول ہے، ہو چکے اس سے پہلے بہت رسول، پھر کیا اگر وہ وفات پا گئے یا شہید ہو گئے تو تم پھر جاؤ گے الٹے پاؤں؟ اور جو کوئی پھر جائے گا الٹے پاؤں تو ہرگز نہ بگاڑے گا اللہ کا کچھ، اور اللہ ثواب دے گا شکر گزاروں کو، اور کوئی مر نہیں سکتا بغیر حکم اللہ کے، لکھا ہوا ہے ایک وقت مقرر، اور جو کوئی چاہے گا بدلہ دنیا کا دیں گے ہم اس کو دنیا ہی سے، اور جو کوئی چاہے گا بدلہ آخرت میں اس میں سے دیں گے ہم اس کو، اور ہم ثواب دیں گے احسان ماننے والوں کو. تو یہ دو آیات پڑھی گئیں اور ان کا ترجمہ ذکر کیا گیا. تو ان آیات کا تعلق بھی غزوہ احد کے ساتھ ہے. غزوہ احد چونکہ بڑا اہم غزوہ ہے، اس بنا پر اس کے متعلق آیات دور تک چلی گئی ہیں، آگے بھی اسی کے متعلق کئی رکوعوں تک یہ سلسلہ چلا گیا ہے. تو یہاں ایک خاص اصول اور مسئلہ کی طرف مسلمانوں کی رہنمائی کی گئی ہے، اور اصل میں جنگ احد میں جو واقعہ پیش آیا تھا، جو پہلے بھی بیان ہو چکا کہ جنگ کے دوران جب مسلمان اچانک کافروں کے اندر گھر گئے اور اس کے نتیجے میں سراسیمہ ہو گئے، تتر بتر ہوئے، تو اس وقت ایک کافر بدبخت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی حملہ کیا، اور ایک صحابی مصعب بن عمیر آپ کا دفاع کرتے ہوئے شہید بھی ہو گئے، اور ایک کافر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چہرے مبارک پر پتھر مارا، جس کی وجہ سے آپ کا چہرہ انور زخمی ہوا، ایک دانت بھی شہید ہو گیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے زخمی ہو کر ایک گڑھے میں گر گئے. تو اس وقت اس مارنے والے نے یہ اعلان کر دیا، اور اعلان کر دیا میں نے محمد کو قتل کیا نعوذ باللہ، اور ادھر بعض کافروں نے یا شیطان نے آواز لگا دی الا ان محمدا قد قتل، جی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ قتل ہو گئے ہیں، جی شہید ہو گئے ہیں. تو اس سے مسلمان، ظاہر بات ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ محبت کرنے والے تھے، سچے عاشق تھے، تو یہ خبر ان کے لیے بہت زیادہ تکلیف تھی، جس کی بنا پر بہت سارے جو ہے حواس باختہ ہوئے اور جنگ سے ادھر ادھر ہونے لگے. تو چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کو انتہائی انہوں نے کیا ہے اجنبی سمجھا، اور یہ سمجھا کہ آپ تو یہاں ہی رہیں گے، یہ ذہن ایک بنے ہوئے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے اس استبعاد کو دور کیا اور یہ فرمایا وما محمد الا رسول، کہ محمد تو اللہ کے رسول ہی ہیں. مقصد یہ ہے کہ خدا نہیں ہے، خدا نہیں ہے، یعنی جیسے پہلے قوموں کے لوگوں نے اپنے انبیاء کو یا بعض انبیاء کے متبعین جو صلاحات ہے جی ان کو معبود کا درجہ دے دیا، اللہ تعالیٰ کا درجہ دے دیا، یا اللہ کے بیٹے کا درجہ دے دیا، جیسے عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو، بعضوں نے کہہ دیا عیسیٰ ہی الہ ہے، بعضوں نے کہہ دیا اللہ کا بیٹا ہے، بہرحال مختلف ان کے فرقے ہیں، تو انہوں نے کہ نبی کو رسول کو درجہ خدا کا دے دیا جی، یا اس طریقے سے احبار اور رہبان کو خدا کا درجہ دے چکے تھے. تو اس چیز کو زائل کرنے کے لیے یہاں فرمایا کہ محمد اللہ کے رسول ہیں جی، وہ خدا نہیں ہیں جی، کہ خدا ایسی ہستی ہے جس پر موت نہیں آنی.
मोहम्मद तो अल्लाह के रसूल हैं, इन पर वफात हो सकती है, इनकी मौत आ सकती है, इनकी शहादत हो सकती है, तो इसलिए तुमने ये क्या समझा कि आप पर मौत क्यों आ गई। और दूसरा, इस अकीदे की भी इस्लाह करनी थी, बल्कि पहले से इस अकीदे की इस्लाह तो खुद कलमे शहादत में आ चुकी है, जिसमें यह है व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं, यानी वो ख़ुद माबूद नहीं हैं, आबिद हैं। तो इसलिए फरमाया, जैसे आप रसूल हैं तो आपसे पहले भी बहुत सारे क्या है अंबिया जो है वो गुज़र चुके जी, तो इस वजह से तुम्हें जंग के मौके पर अगर आप सल्लम की वफ़ात की खबर मशहूर हो भी गई और मुनाफिकीन ने किस्म किस्म की बातें भी कर डाली जी कि वो तो शहीद हो गए जी, ख़त्म हो गए, अब हमें साबका दीन पर चला जाना चाहिए, कोई कहने लगा, मुनाफिकीन ऐसी ऐसी बातें करने लगे, कुछ कहने लगे कि जो असल थे वो तो अब चले गए जी, तो लिहाजा हमें भी क्या है अब अपनी जान बचा कर जहाँ से भाग जाना चाहिए और बस ख़त्म कर देना चाहिए। तो मुनाफिकीन चूँकि तरगीब इर्तदाद की दे रहे थे, तो फरमाया क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह और रसूल जब पहले गुजर गए तो क्या वो उनकी उम्मतों ने उनके दीन को छोड़ दिया जी? ऐसा हरगिज़ नहीं, ऐसा हरगिज़ नहीं है। तो उन्होंने अम्बिया की वफ़ात के बाद दीन को काबू रखा, उस पर अमल पैरा हुए, तो इसलिए फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी रसूल हैं, इन पर भी मौत आनी है, इस दुनिया से रुखसत इन्होंने भी होना है, दार बाकी की तरफ आपने भी जाना है, तो इसलिए आगे फरमाया अफ़ इम्माता क़ुतिला इन्क़लबतुम अला आक़ाबिकुम, कि अगरचि इस वक्त आप शहीद तो नहीं हुए, गलत ख़बर थी, लेकिन तुमने तो यही समझा कि ये आप शहीद हो गए हैं तो फिर जिहाद से इधर उधर होने लगे, तो क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई या शहीद हो गए तो तुम अपने दीन को छोड़ दोगे, अपने एड़ियों पर फिर जाओगे? यानी ऐसा नहीं करता। तो दर हकीकत ये अल्लाह की तरफ से एक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ आई जी, और ये अमर होना था, तकवीनी था। दर हकीकत अल्लाह ताला सहाबा की जमात की आमली जो है वो तरबियत और तालीम करना चाहते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फिर वफ़ात तो होनी है एक दिन, तो आपकी ज़िंदगी ही में ऐसा शक्ल बना दी जाए कि वो समझें आपकी वफ़ात हो गई, तो फिर उनकी इसलाह कर दी जाए कि वफ़ात पर उनका क्या हाल होने वाला है। इस वजह से यहाँ वफ़ात हुई न थी, आप शहीद नहीं हुए थे, लेकिन ख़बर ऐसी उड़ा दी गई जिसकी बिना पर सहाबा कराम से जो असर ज़ाहिर होना था वो ज़ाहिर हुआ, तो अल्लाह ताला ने फिर इसलाह फरमा दी कि ऐसा नहीं करना जी, बल्कि अगर आपकी वफ़ात हो गई होती या शहीद हो चुके होते जी, तो फिर भी क्या है दीन को नहीं छोड़ना। इसलिए फरमाया मुनाफिकीन की बातों में नहीं आना जो इर्तदाद की मुर्तद करने की तरगीब तुम्हें दे रहे हैं। हाँ, सहाबा कराम जो मजबूत थे उनसे तो इस किस्म की कोई तवक्को नहीं थी कि वह आपका दीन छोड़ जाएँगे, लेकिन बस फ़र्ज़ महाल अगर कोई ऐसा करेगा तो उसके बारे में फरमाया वमन यनक़लिब अला अक़िबै, जो अपनी एड़ियों पर फिर गया यानी मसलन दीन छोड़ गया या जिहाद छोड़ गया, फ़लन यज़ुर अल्लाह शैया, वो अल्लाह ताला का तो कुछ भी नुकसान नहीं करेगा जी, क्योंकि अल्लाह ताला को तो हमारी नेकियों के, हमारे अमाल की, हमारे जिहादात की कोई ज़रूरत नहीं है, ये सब कुछ अपने लिए हम करते हैं, तो इसलिए फरमाया अल्लाह का कोई नुकसान नहीं है। हाँ, जो लोग पक्के रहे, जिहाद पर मजबूत रहे, वसयजज़िल्लाहु शाकिरीन, तो ऐसे शुक्र गुज़ारों को अल्लाह ताला ज़रूर बदला जल्द अज़ जल्द देंगे। तो जल्द से मुराद क़्यामत का दिन है, तो क़्यामत करीब ही है, दूर तो नहीं है जी, जो चीज़ आने वाली है वो करीब है। आगे इसी उसूल को बयान फरमाया वमा कान नफ्सिन अन तमूत इल्ला बिइज़्निल्लाह, हर नफ्स जो है वो अल्लाह के हुक्म से मरता है, यानी ऐसे नहीं हो सकता जी कि अल्लाह के हुक्म के बग़ैर किसी को मौत आए, बल्कि किताब मुअज्जला, ये किताब है यानी लिखी मुराद वक्त मुकर्रर है मौत का, ना उस वक्त मुकर्रर से पहले मौत आ सकती है और ना क्या है मुअख्खर हो सकती है, ये नहीं कि जो दिन मुकर्रर हो उसमें ना आए और फिर बाद में आए, ये नहीं हो सकता। इस वजह से जब मौत आनी आनी है जी, तो फिर तुम्हें घबराने की क्या ज़रूरत है, हर एक पर मौत आनी है, तो अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हो गई है, हो जाएगी, तो तुम क्या करोगे, छोड़ दोगे? नहीं, ऐसी बात नहीं है, दीन के ऊपर साबित कदम रहना है और आपकी वफ़ात के बाद भी इस दीन को दुनिया में फैलाना है और जिहाद को आगे जारी रखना है। वमन युरिद सवाबत दुनिया नौती ही मिना, आगे नीयतों के खुलूस का तज़करा है कि जो आदमी दुनिया का अजर चाहता है तो फिर मैं हम उसमें से उसको दे देंगे, मुराद जिसको जितना चाहेंगे, जैसे दूसरी आयात में है जी कि जितना हम चाहेंगे जिसको चाहेंगे देंगे जी, और जो
आखरत का सवाब चाहेगा तो हम उसको देंगे, और हम शुक्र गुज़ारों को ज़रूर बदला जल्द अज जल्द दे देंगे। तो अब यहाँ असल में मुफसरीन ये लिखते हैं कि ये जो आयत है ना, वमन युरीद सवाब दुनिया नौती ही मिनहा, इसमें असल में इशारा है उन सहाबे किराम के उस इज्तिहादी गलती की तरफ जिन्होंने दर्रे को छोड़कर माल गनीमत को जमा करने के लिए नीचे उतर आए थे। ये अगरचे माल गनीमत का जमा करना मेरी दुनिया नहीं है, लेकिन यहाँ कह दिया मैं यूर सवाब दुनिया नोती ही मिनहा, क्योंकि माल गनीमत वो जमा इसलिए तो नहीं कर रहे थे कि अपने लिए कर रहे हूँ, बल्कि माल गनीमत में तो उनको हिस्सा मिलना था, चाहे वो नीचे उतरते ना उतरते तो वो तो हिस्सा है था ही था। असल में वो जो उतरे थे वो इस वजह से उतरे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म पूरा हो गया है, काफिर मैदान छोड़ चुके हैं, तो उन्होंने हुक्म को मुवक्कत समझा, हालांकि हुक्म आपका हमेशा के लिए था, जब तक मैं खुद ना बुलाऊं नीचे नहीं उतरना। उनके समझ में ये आया कि जब तक लड़ाई है तब तक नहीं आना है, तो इस बिना पर ये गलती उनसे हो गई। दोबारा फिर भी माल गनीमत को जमा करने के ख्याल से ही उतरे थे, ठीक है, क्योंकि उस रिवायत में आता है जहाँ हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर जो उनके सरबरा थे जी, उन्होंने रोका भी तो उन्होंने कहा नहीं नहीं हाँ काफिर भाग गए, हम ज़रूर जाएंगे, हम भी माल जमा करेंगे। तो बहरहाल एक लफ्ज़ तो कह दिया ना माल जमा करने का, इस एतबार से उनको सवाब दुनिया से ताबीर किया गया और उनकी अदना गलती को भी बड़ा करार दे दिया गया, क्योंकि बड़ों की छोटी सी गलती भी बड़ी करार दे दी जाती है और मकसूद उनकी इसलाह करना होता है। तो हकीकतन साहब कराम कोई दुनिया के लिए नहीं आ रहे थे, असल में तो वो ये समझे थे कि जब से ये जंग शुरू हुई है जी, हमने तो कोई हिस्सा ही नहीं लिया, कोई अमली काम किया ही नहीं, हम तो बस दरे पर यूं ही बैठे हुए हैं, दूसरे लोग मैदान में कुफार का मुकाबला कर रहे हैं, अपनी जानें पेश कर रहे हैं, शहीद हो रहे हैं, तकलीफ़ें उठा रहे हैं, तो हमें भी तो कम अज़ कम जाकर क्या करना चाहिए, इतना तो उनके साथ काम में शरीक हो जाना चाहिए कि माल गनीमत जमा करने में उनकी मदद करें। तो हकीकतन सहाबा किराम का कोई बुरा इरादा ना था, दुनिया तलबी मकसूद ही नहीं थी, लेकिन बाज़ार एक ताल्लुक़ बहरहाल दिल में तभी होता तो है माल से, इसलिए अल्लाह ताला ने ये फरमा दिया मन युरीद सवाब दुनिया नौती ही मिनहा, और आगे फरमाया मन युरीद सवाब आखिरत नौती ही मिनहा। तो असल में अल्लाह ताला जो है सहाबा किराम की इसलाह करना चाहते थे और उनको बुलंद से बुलंद करना चाहते थे, क्योंकि इन लोगों ने आके अमली नमूना बनना था, इसलिए अल्लाह ताला ने इनकी इसलाह फरमा दी है ताकि ये सही नमूना बन सके और दुनिया की तरफ उनकी अदना रगबत भी ना हो जी। इसलिए इस आयत में एक किस्म की जजर कर दी गई। तो ये आयत दो थी, उनका ये मुख्तसर खुलासा था। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें इताअत रसूल पर पूरा पूरा कार बंद कर दे और हमें भी क्या है खालिस नियत वाला बना दे और आखरत के अच्छे अजर हमें अता फरमा दे। आमीन। वाखिर दावाना अन अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।